क्या आप मेरे घोड़े पापा हो? मैं नहीं। क्या आप मेरे घोड़े पापा हो? मैं नहीं। क्या आप मेरे घोड़े पापा हो? हाँ बेटे, मैं ही तेरा घोड़ा पापा हूँ। अरे वह, मेरा तो रंग वापस मिल गया। क्या आप मेरे शेर पापा हो? मैं नहीं। क्या आप मेरे शेर पापा हो? हाँ बेटे, मैं ही तेरा शेर पापा हूँ। अरे वह, मेरा भी रंग वापस मिल गया। क्या आप मेरे हाथी पापा हो? हाँ बेटे, मैं ही तेरा हाथी पापा हूँ, मगर मेरा रंग क्यों नहीं वापस आ रहा है? पापा पापा तुम रुको, मैं तुम्हारा रंग जादू से वापस ला रहा हूँ। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप माँ से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। अरे वह, मेरा भी रंग वापस आ गया।